अगर आप कभी कचरे वाले ट्रक के अंदर फंस जाइए तो सबसे पहले ध्यान रखें, घबराएं नहीं। ज्यादातर लोग घबराकर हिलने डुलने लगते हैं, लेकिन ट्रक के अंदर बहुत सी नुकीली चीजें होती हैं जो आपको गंभीर रूप से घायल कर सकती हैं। और अगर आप समय रहते बाहर नहीं निकल पाए तो हालात बहुत बुरे हो सकते हैं। तो फिर आपको क्या करना चाहिए मैं बताता हूँ, लेकिन अगर आप कभी कचरे के डिब्बे में नहीं गिरना चाहते तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वरना यह मॉन्स्टर आपके सपने में आएगा। सबसे जरूरी बात यह है कि जितना जोर से हो सके चिल्लाएं और ट्रक से कोई भी चीज बाहर फेंकें ताकि लोगों का ध्यान आपकी ओर जाए और वे आपको कुचले जाने से पहले बचा सकें।